हाँ तो किसान साथियों, यो है 4710 फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर न्यू हॉलैंड का। इसके अंदर आप वीडियो के अंदर देखकर परफॉर्मेंस बताओ कि ट्रैक्टर की कैसी है। 6 हल है, ये तोते हैं। इनके अंदर आप परफॉर्मेंस बताओ ट्रैक्टर की कैसी है। और यह ट्रैक्टर काफ़ी छोटा होने के कारण काफ़ी तेल कम खाता है, क्योंकि 47 HP इंजन है इसका। हाँ तो ट्रैक्टर का पावर में कोई कमी को नहीं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो कौन सा ट्रैक्टर पर चाहिए हमें कमेंट करके बता सकते हैं।